Hello and Namaskar. Welcome to NCRT's live interaction. This is Simran Singh. You are watching us through PM eVidya channel number 12, or you can also connect with us through our YouTube channel, that is NCRT Official. Before starting our today's session, let me inform you about some of the basic details that you need to know if you want to reach out to us. We have our contact number for you, that is there on the screens, 8800440559. Besides, as you all know that the session is for painting class 12th, so our official mail ID where you can write to us is dth.class12@ciet.nic.in. Apart from that, if you have any questions, as it's our live interaction, so do come up with your questions, with your queries, anything you feel like asking us, or any feedback that you want to provide us, then the comment box of NCRT Official is the right place for that. As I already mentioned that the session is for class 12th and our subject is painting. So today we'll be studying a very important topic, that is manuscript paintings of Eastern and Western India. As always, we are joined by an expert. Let me introduce you to him. We have with us Mr. Ujjwal Ankurji. Namaste sir, welcome to NCRT. Yes, Imran, how are you? I'm doing fine. I hope you and all our viewers out there are also fine during such trying situations. Okay. Anyhow, sir is an assistant professor at Satyam Fashion Institute, has joined in from Noida. So let's quickly learn from sir what we'll be discussing in today's session. Yes, sir. Yeah, so today's session is very important and very interesting as well. We are going to study about the manuscript painting of Eastern and Western India. As this topic suggests that we have four different words. First is manuscript, second is painting, and third is Eastern, and fourth is Western India. So I'm sure that you are very well aware about the states which are present in Eastern India and the states are present in Western India. We will talk about the manuscript paintings of that very region basically. And the era what we are covering, that is 8th to 15th century. The mature phase is 11th to 15th century. Now, what mature phase is? As name suggests, it is matured. Means the artwork of that very time was very much matured. It was enriched, and people, basically artisans who were making this kind of painting, were very well versed and very well skilled for this painting. So that's why that era is known as mature phase. Manuscript painting jo hai, isme do shabd hai, manuscript and painting. Manuscript in Hindi is known as pandulipi. Aap logo ko pata hoga pandulipi kya hoti hai? Pandulipi hastalikhit hoti hai. It's a handwritten text. Text related to any religion. It can be Buddhism, it can be Jainism, it can be Hinduism, or it can be Islam. So, जो भी मैन्यूस्क्रिप्ट थे, जो भी पांडुलिपियां थी, जो भी कहानियां थी रिलेटेड टू रिलीजन, उनको लिखा गया पुराने जमाने में. और जो भी कहानियां लिखी गई, आप आज के जमाने में कॉमिक्स की बुक्स पढ़ते हैं या बहुत सारे इलस्ट्रेटेड बुक्स पढ़ते हैं जिसमें विजुअल्स होते हैं, पेंटिंग्स बनी होती हैं, इलस्ट्रेशंस बने होते हैं, फोटोग्राफ्स लगे होते हैं, जो टेक्स्ट से रिलेट करता है. इन द सेम वे मैन्युस्क्रिप्ट में जो कहानियां लिखी होती थी, जो टेक्स्ट लिखा होता था, उससे रिलेटेड जो पेंटिंग बनाई जाती थी, जिसको विजुअली डिस्क्राइब किया जाए उस एपिसोड को, उस पेंटिंग को हम मैन्युस्क्रिप्ट पेंटिंग के नाम से जानते हैं. बहुत एक डिफरेंट स्कूल ऑफ थॉट ये भी है जिस उसे मिनिएचर पेंटिंग भी बहुत सारे लोग कहते हैं. दूसरी चीज को भी मिनिएचर पेंटिंग कहा जाता है. जब मिनिएचर पेंटिंग की क्लास होगी तो मैं उसके बारे में ज्यादा डिटेल में बात करूंगा. बट मैन्युस्क्रिप्ट पेंटिंग्स को भी बहुत सारे लोग मिनिएचर पेंटिंग कहते हैं क्योंकि वो बहुत छोटा होता है, मिनी साइज होता है. दैट्स व्हाई इट इज नोन एज मिनिएचर पेंटिंग, अगर हम इसे बहुत आसान भाषा में समझे तो. सो 12th में ये बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है. और मैं एक और भी चीज बताऊंगा कि इट्स नॉट दैट मच इंपॉर्टेंट, ओनली इंपॉर्टेंट फॉर 12th. It is very much important for all the art appreciators or art connoisseurs who want to learn something about Indian art. उन सब लोगों के लिए ये बहुत important है. बच्चे जो 12th के बाद art में, fine arts में या history of art में या ऐसी किसी भी चीज में अपना career देखते हैं, उनके लिए ये manuscript painting of Eastern and Western India पढ़ना बहुत जरूरी है. So time period मैंने बता दिया, it's 8th to 15th century. और सबसे अच्छा काम हुआ है 11th सेंचुरी में, और 11th सेंचुरी से 15th सेंचुरी के बीच टाइम पीरियड हमें पता चल गया. अब हम आगे बढ़ते हैं
इसके दूसरी चीज की ओर, जहां पे हम सब्जेक्ट के बारे में बात करेंगे, ज्योग्राफिकल रीजन के बारे में बात करेंगे और रीजन के बारे में, हाँ सॉरी, ज्योग्राफिकल रीजन के बारे में बात करेंगे, सब्जेक्ट के बारे में बात करेंगे, मटेरियल के बारे में बात करेंगे, स्टाइल एंड टेक्निक के बारे में बात करेंगे, सो दैट वी विल कवर ईच एंड एवरीथिंग रिलेटेड टू दीज मैन्युस्क्रिप्ट पेंटिंग्स। सो ईस्टर्न इंडिया की तरफ पहले मुखातिब होते हैं। लेट्स टॉक अबाउट अ प्लेस विच इज दिस विच इज आई थिंक इट इज विजिबल टू यू ऑल, द प्लेस विच इज नोन एज बिहार नाउअडेज, ईस्टर्न पार्ट ऑफ उत्तर प्रदेश, some part of West Bengal. So this is called Eastern India somehow. So Eastern India में उस जमाने में जो डायनेस्टी थी उस डायनेस्टी का नाम था पाला डायनेस्टी, पाल डायनेस्टी, पाल डायनेस्टी। पाल डायनेस्टी के अंदर जो भी मैन्युस्क्रिप्ट लिखी गई, उन पे जो बेस्ड पेंटिंग्स बनाई गई, उसे हम पाल मैन्युस्क्रिप्ट पेंटिंग के नाम से जानते हैं। उसे हम अपने टॉपिक से रिलेट करें तो दीज आर द पेंटिंग्स नोन एज मैन्युस्क्रिप्ट पेंटिंग ऑफ ईस्टर्न इंडिया। स्कल्पचर्स भी बने और अलग तरह के आर्ट भी हुए, आर्किटेक्चर पे भी बहुत काम हुआ, बट टुडे वी आर गोइंग टू स्टडी अबाउट पेंटिंग्स, मैन्युस्क्रिप्ट पेंटिंग। तो ज्योग्राफिकल रीजन आई एम श्योर आप लोग को समझ में आ गया हो, इफ यू वॉन्ट टू जॉट इट डाउन यू कैन राइट इट, द एरिया वॉज बंगाल एंड बिहार, फ्यू ईस्टर्न पार्ट ऑफ यूपी एज वेल। मेजर सेंटर्स जो थे बुद्धिज्म से रिलेटेड, इसमें ज़्यादा काम हुआ है, जो बुद्धिस्ट मोनेस्ट्रीज जो नालंदा में और पूरी कोल्टिहार में, बिहार में आज भी आप जाएंगे तो देयर इज अ प्लेस कॉल्ड नालंदा, देयर इज अ प्लेस कॉल्ड राजगीर, और वहाँ वो बुद्धिस्ट कल्ट माना जाता है, बोध गया, एवरीबडी नोज नोज दैट। सो बुद्धिज्म से रिलेटेड चीज़ों को वहाँ पे बनाया गया, वाई, बिकॉज बुद्धिज्म वॉज वेरी मच प्रिवेल्ड एंड पाल एम्परर्स वेयर फॉलोअर्स ऑफ बुद्धिज्म। बहुत आसानी से समझना है हमें स्टूडेंट्स, आप कंफ्यूज मत होइएगा, चीज़ें थोड़ी कॉम्प्लिकेटेड है बट हम आसान भाषा में समझेंगे तो बहुत आसानी से समझ सकते हैं। कभी भी कोई भी आर्ट वर्क या कोई भी आर्ट फॉर्म सबसे ज़्यादा इन्फ्लुएंस होता है रिलीजन से, उसके बाद उसका इन्फ्लुएंस आता है ज्योग्राफिकल एरिया से। तो जब भी मटेरियल के बारे में बात करेंगे ना, सिंपल सा समझिए कि मटेरियल विच आर इजिली अवेलेबल इन दैट वेरी ज्योग्राफिकल रीजन विल बी द मटेरियल फॉर दैट वेरी आर्ट वर्क। जो स्टोन है आप कंफ्यूज मत होइए, अगर वो मथुरा के बारे में, मथुरा स्कूल ऑफ आर्ट के बारे में बात हो रहा है तो रेड सैंड स्टोन उधर मिलता है, सारे मोन्यूमेंट्स आपने रेड सैंड स्टोन के बने हुए देखे हैं, इधर इट इज रेड फोर्ट और इट इज जमा मस्जिद और वॉट एवर इट। तो वहां पे जो भी आर्टवर्क बनेगा, जो भी स्कल्पचर बनेंगे, रेड कलर के दिखेंगे और रेड सैंडस्टोन के बने हुए होंगे। इन द सेम वे पाल पेंटिंग के, मैन्युस्क्रिप्ट पेंटिंग के बारे में जब हम बात करेंगे तो ये बिहार के एरिया में था, बंगाल के एरिया में था, मैंने आपको बताया वहां बुद्धिज्म उस जमाने में सबसे ज्यादा प्रिवेल्ड था, तो बुद्धिज्म की पूरी छाप इसमें दिखेगी, सब्जेक्ट मैटर विल रिलेट टू बुद्धिज्म मैक्सिमम। तो वहाँ पे रीजन जो था, रिलीजन जो था वो बुद्धिज्म था, मैंने आपको पहले ही बताया, और शैविज्म भी था, शिव के उपासक, मतलब हिंदुइज्म भी धीरे धीरे बढ़ रहा था, तो शैवाइट्स लोग वहाँ पे काफ़ी रहते थे, आज भी रहते हैं। तो कुछ पेंटिंग्स हमें ऐसे दिखेंगी जिसमें हिंदुइज्म के बारे में चर्चा होगी, अगर वैसे स्क्रिप्ट पे मैन्युस्क्रिप्ट लिखी गई हो तो, और वैसे टेक्स्ट पे मैन्युस्क्रिप्ट, वैसे एपिसोड्स को लिखा गया हो तो वैसी भी चीज़ें दिखेंगी, लेकिन मैक्सिमम जो हमें मिली है मैन्युस्क्रिप्ट उसमें बुद्धिज्म के बारे में उनसे रिलेटेड कहानियाँ लिखी गई हैं और उसको पेंट किया गया है। तो आई एम वेरी मच श्योर दैट यू आर वेरी वेरी क्लियर विद द ज्योग्राफिकल रीजन एंड द सब्जेक्ट मैटर। सो द इट इज़ नोन एज मैन्युस्क्रिप्ट पेंटिंग ऑफ ईस्टर्न इंडिया विच फॉल्स अंडर द पाल डायनेस्टी, दे वेर द फॉलोअर्स ऑफ बुद्धिज्म, दैट्स वाई सब्जेक्ट मैटर विल रिलेट टू बुद्ध एंड हिज लाइफ स्टोरीज एंड समथिंग रिलेट एंड अदर डेटीज ऑफ बुद्धिज्म एज वेल। तो ये सब्जेक्ट मैटर भी हो गया, आपको समझ में आ गया। लेट्स टॉक अबाउट सरफेस। अब उस जमाने में कागज तो था नहीं, तो पेंटिंग होती किसके ऊपर, तो या तो वो दीवारों पे पेंट करते थे या तो पत्थरों के किसी गुफाओं में, अगर गुफा बनती थी जो हमने अजंता वगैरह में देखा उसमें पेंटिंग होती थी, और नहीं तो पेंटिंग होती थी व्हाट वी आर टॉकिंग टुडे, किसी भी किताब के ऊपर। किताब किस चीज से बनती थी, जो मैन्युस्क्रिप्ट जिसके बारे में हम बात कर रहे हैं, वो पत्तों के ऊपर बनाए जाते थे। जो पत्ते वहाँ पे अवेलेबल होते थे, नॉर्मली वहाँ पे ताड़ का पेड़ सबसे ज्यादा अवेलेबल है
उसके ऊपर, उनके पत्तों के ऊपर कहानियां लिखी जाती थी उस जमाने के स्क्रिप्ट पे, और उन कहानियों को विजुअली नैरेट किया जाता था थ्रू डिफरेंट इलस्ट्रेशंस, जिसको हम पेंटिंग कहते हैं यहाँ पे। और उन सारे जो भी छोटे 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 पत्तों का जब एक पूरा का पूरा संग्रह बन जाता था, एक कोलैबोरेटिव हो जाता था वो, तो उसको हम धागे से वो लोग धागे से बांध के एक बुक की शेप में उसको रखते थे, प्रिजर्व करते थे। तो थ्रेडेड टुगेदर एंड इन्क्लोज इन वुडन कवर, जब वो पत्ते हो गए तो उसका कवर कैसा होगा, आज हमारे नोटबुक का कवर होता है, आज हमारे बुक का कवर होता है, टू प्रोटेक्ट दोज थिंग्स विच इज ऑलरेडी रिटन इन साइड, उसको प्रोटेक्ट करने के लिए वो एक वुडन कवर लगाते थे जिससे वो प्रोटेक्ट होता था और लीव्स उसके अंदर रख दी जाती थी। तो आप सोच सकते हैं कि कितनी पतली और छोटे छोटे पत्ते होते थे, उसके ऊपर वो पहले टेक्स्ट भी लिखते थे और उन टेक्स्ट को फिर विजुअली नरेट करते थे, मतलब उनके ऊपर पेंटिंग बनाते थे। और जब उन पेंटिंग्स का मैं क्लोजअप दिखाऊंगा, सो यू विल बी टोटली अमेज्ड हाउ ब्यूटीफुल दोज पेंटिंग्स वर। सो लेट्स टॉक अबाउट द कैरेक्टरिस्टिक्स। अभी तक हमने क्या क्या पढ़ा, एक बार फटाफट रिवाइज करते हैं। हमने पढ़ा ईस्टर्न मैन्युस्क्रिप्ट पेंटिंग के बारे में, जो कि बिहार और बंगाल वाले रीजन में हुआ करता था 11th to 15th century में, और मैन्युस्क्रिप्ट वो कहलाता है जो हस्तलिखित, हाथों से लिखी हुई कोई टेक्स्ट होते हैं, नॉर्मली इट रिलेट्स टू एनी रिलीजन। उस जमाने में वहाँ पे पाल डायनेस्टी का शासन था और वहाँ पे वो लोग बुद्धिज्म को ज़्यादा मानते थे, तो बुद्ध से रिलेटेड चीज़ों को इन मैन्युस्क्रिप्ट पेंटिंग्स में बनाया जाएगा। तो सब्जेक्ट क्लियर है, सरफेस क्लियर है, मटेरियल क्लियर है, ऑर्गेनिक और मटेरियल वहाँ पे हुआ करता था। ऑर्गेनिक मीन्स नेचुरल मटेरियल, सिंथेटिक कोई भी कलर, आज के ज़माने जैसे ऑयल कलर, एक्रेलिक कलर, वाटर कलर, ऐसे कलर्स मौजूद नहीं थे तब, तो वो नेचुरल चीज़ों से कलर बनाते थे, फूलों से कलर बनाते थे, सेमी प्रिसिस स्टोन से कलर बनाते थे और उन्हीं चीज़ों को फिर अप्लाई करते थे। सब्जेक्ट एज आई ऑलरेडी टोल्ड यू, बुद्धिज्म से रिलेटेड रिलीजियस थे, और अलग अलग बुद्ध, बुद्धिज्म से केवल बुद्ध नहीं है, जैसे हिंदुइज्म में केवल शिव नहीं है, केवल विष्णु नहीं है, देर आर लॉट ऑफ अदर डेटीज एज वेल। इन द सेम वे बुद्धिज्म में भी केवल बुद्ध नहीं है, देर आर अदर सेवरल डेटीज, उनको भी बनाया गया था। यहाँ पे बहुत क्लियरली आपके सामने दिखाई दे रहा है, दे रही है दो खूबसूरत पेंटिंग। इन दोनों खूबसूरत पेंटिंग्स को देखिएगा और उसको समझने की कोशिश कीजिएगा कि इतने छोटे सी जगह पे कैसे वो इतने फाइन ड्राइंग के साथ और इतनी खूबसूरती के साथ, ऑल द एलिमेंट्स ऑफ आर्ट यू कैन सी हेयर। षडंग के बारे में अगर आपको आइडिया है, या आपने अगर पढ़ा है दूसरे क्लासेस में, नहीं पढ़ा है तो आगे पढ़ लीजिएगा षडंग के बारे में, वो सारी चीज़ें इसमें आपको बहुत इजीली दिखाई देंगी। नेचुरल पिगमेंट्स मैंने पहले ही बता दिया, और पाम के लीफ पे इनको पेंट किया जाता था। साइज देखिए, अगर आप लिखना चाहते हैं तो एग्जैक्ट साइज ये 2.5 to 3 inch, मतलब सोचिए कितना छोटा होगा, 1 inch मोर और लेस इतना बड़ा होता है, तो 2.5 inch एक उंगली जितना बड़ा हो गया, उतने छोटे पाम लीफ के ऊपर टेक्स्ट भी लिखना, फिर उसको खूबसूरत बॉर्डर से डेकोरेट करना और फिर उसमें विजुअली नरेट करना उसको, मतलब फिर उसमें पेंटिंग्स बनाना, तो इट वाज ह्यूज, इट वाज वेरी टफ, बट दे सक्सीडेड। बनाते कैसे थे उस पर हम थोड़ा सा ध्यान देते हैं कि कैसे बनाते थे। तो सबसे पहले एक आउटलाइन ड्रॉ किया जाता था, जो आज भी हम अभी किसी इलस्ट्रेशन कुछ करने जाते हैं, कोई भी पेंटिंग करने जाते हैं, तो हम सबसे पहले एक आउटलाइन ड्रॉ करते हैं, दे ऑल्सो यूज टू डू दैट, उसको ब्लैक कलर से या रेड कलर से करते थे, और उस आउटलाइन के अंदर फिर कलर फिल किया जाता था, विच वॉज फ्लैट इन द नेचर, मतलब शेडिंग बहुत कम देखने को आपको मिलेगी, फ्लैट होगा बट स्टिल वो ऐसा नहीं लगेगा कि बहुत ज़्यादा 2 dimensional है, आपको थोड़ा सा 3 dimension का भी बहुत ज़्यादा इंटेंस पर्सपेक्टिव की फीलिंग नहीं आएगी, दूर की चीज़ बहुत दूर है और पास की चीज़ बहुत पास है, ऐसी फीलिंग नहीं आएगी, बट स्टिल ये बहुत ज़्यादा फ्लैट भी नहीं लगेगा। तो फ्लैट कलर्स लगाते थे, जैसे कि नेचुरल कलर्स हैं, बहुत सारा कलर, बहुत ज़्यादा कलर मिक्सिंग भी नहीं होती थी, जो प्योर कलर्स होते थे उसको अप्लाई करते थे, ब्लू बहुत ज़्यादा दिखेगा आपको, ग्रीन दिखेगा, येलो बॉडी में दिखेगा, पर उसको खूबसूरत बनाने के लिए फाइनल टच जो बोला जाता है ना, वो फाइनल टच वॉज गिवन बाई व्हाइट कलर। नॉर्मली हम आज फाइनल टच देने के लिए आउटलाइन, अगर हम इलस्ट्रेशन कर रहे हैं तो कॉन्टूअर लाइन जो आउटलाइन होती है उसको हम ब्लैक कलर से या किसी डार्क कलर से कर देते हैं, व्हाइट कलर्स लगा के फाइनल टच देना इट्स वेरी इंटरेस्टिंग, जो उस जमाने में होता था वो करते थे। आप देखिए इसमें जैसे
सामने जो फिगर है उनको जो ऑर्नामेंटेड किया गया, उनको जो ऑर्नेट किया गया है, अलग अलग चीजों को हाईलाइट करने के जहां जहां फोकस क्रिएट किया गया है वहां पे व्हाइट कलर के डॉट्स या लाइंस या फिल करके कलर को उनको फाइनल टच दिया गया है। सो दैट इज वन ऑफ द स्पेशलिटी ऑफ पाल मिनिएच पाल मैन्युस्क्रिप्ट पेंटिंग। यहाँ पे आप एक पेंटिंग और है सामने, आप इसको देख सकते हैं। लुक एट द आईज, लुक अभी मैं इसलिए बता रहा हूँ कि अभी मैं एक चीज और आपको दिखाऊंगा इससे रिलेट करके। आप आईज को ऑब्जर्व कीजिए, आईब्रोज को ऑब्जर्व कीजिए, एक्विलिन नोज को ऑब्जर्व कीजिए, वेरी वेल कट लिप्स आर देयर, और सब उंगलियों को ऑब्जर्व कीजिए, हाउ रिदमिक दे आर पेंटेड। आपको अजंता की भी पेंटिंग्स में ये सारी चीजें देखने को मिलेंगी। दिस रिदम एंड दिस हारमोनी विल कम इन इंडियन आर्ट, दिस इज द सिग्नेचर स्टाइल ऑफ इंडियन आर्ट। तो वो जो पूरा का पूरा रिदम है ना वो आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा, एंड दैट वॉज वेरी मच सीन इन पाल स्कल्पचर्स एज वेल। अब उस जमाने में आप दैट वॉज वन आप समझ सकते हैं कि जो पाल स्कूल ऑफ आर्ट जो था उसमें जो स्कल्पचर्स भी हैं उनके भी काम करने का तरीका उसी टाइप का है जैसे पेंटर्स के काम करने का तरीका है। सो दिस इज वन ऑफ द स्कल्पचर्स, ब्रॉन्ज स्कल्पचर, एंड यू कैन इजिली मेक आउट द सिमिलैरिटीज बिटवीन दीज टू आर्ट वर्क्स, वन इज अ पेंटिंग एंड द सेकेंड इज द स्कल्पचर। द सेम काइंड ऑफ आईज आर कार्व्ड इन सॉरी कास्टेड इन ब्रॉन्ज एज वेल, वैसे ही आईब्रोज भी हैं, वैसे ही आपको सारी चीजें दिखेंगी, आपको लिप्स भी वैसे दिखेंगे, आपको हाथों में जो मैं रिदम के बारे में उंगलियों के रिदम के बारे में बात कर रहा हूँ, यू कैन ऑल्सो फिगर इट आउट। सो कल्चर का भी बहुत बड़ा प्रभाव, मूर्ति कला का भी बहुत बड़ा प्रभाव चित्रकला के ऊपर था। सो स्कल्पचर्स वेरी मच सिमिलर टू बोथ, बोथ वेर वेरी मच सिमिलर टू ईच अदर। सो पेंटर्स जो उस जमाने के थे वो स्कल्पचर्स को देख के इंस्पायर होते थे, और स्कल्पचर्स जो थे वो पेंटर्स के स्टाइल को देख के इंस्पायर होते। सो दिस इज द फाइनल कैरेक्टरिस्टिक, यू कैन जॉट इट डाउन फॉर योर नोट्स, एग्जाम में काम आएगा, या कहीं पे भी यू कैन टॉक अबाउट पाल मिनिएचर पेंटिंग विद द हेल्प ऑफ दीज 3 or 4 points। सो पेंटेड ऑन वेरी स्मॉल साइज पाम लीव्स, दिस इज द फाइनल क्रक्स ऑफ द ईस्टर्न मिनिएचर पेंटिंग। बहुत छोटे छोटे पाम लीव्स के ऊपर पेंटिंग होती थी, प्लस टेक्स्ट वेयर देयर। और पेंटिंग में केवल ह्यूमन फिगर्स ही नहीं बनाए जाते थे, उनके साथ साथ फ्लोरा फौना और बहुत सारे बॉर्डर्स खूबसूरत बनाया जाता था। बेसिकली दैट वाज कम्प्लीटली डेकोरेटिव। बुद्धिस्ट डेटीज वेयर मेजरली पेंटेड, बहुत सिंपल है, इसको याद करने की जरूरत नहीं है, समझने की जरूरत है कि व्हेन बुद्धिज्म वाज प्रिवेंट देयर तो ऑटोमेटिकली बुद्धिस्ट चीजें बनाई जाएंगी मैक्सिमम। सबसे पहले आउटलाइन बनाया जाता था ब्लैक और रेड कलर का, देन द इनसाइड स्पेस वेयर फिल्ड बाय द फ्लैट यूज ऑफ येलो कलर, ग्रीन कलर, ब्लू एंड वाइट का फाइनल टच दिया जाता था टू मेक इट मोर डेकोरेटिव एंड टू क्रिएट मोर फोकस। द कंपोजिशन वॉज सिंपल, बहुत ज़्यादा कॉम्प्लेक्स्ड कंपोजिशन नहीं लगेगा आपको। एक डेटी सामने बैठे हुए हैं, दूसरे लोग उनके डिवोटीज आस पड़ोस में बैठे हुए हैं, पीछे कुछ पेड़ पौधे हैं या कोई आर्किटेक्चरल चीज़ें बनी होंगी, तो ऐसी चीजें होंगी, बहुत ज्यादा कॉम्प्लेक्स नहीं होगा, ऐसा नहीं है कि समझने में आपको मुश्किल होगी। पाल पेंटिंग्स रिजेंबल टू इट्स कॉन्टेम्प्रेरी ब्रॉन्ज स्कल्पचर्स एंड अजंता पेंटिंग्स, व्हाट आई ऑलरेडी डिस्कस विद यू कि वहां पे जो ब्रॉन्ज स्कल्पचर्स बनाए जाते थे उससे बहुत ज्यादा रिजेंबल्स है, और जो हाथों का रिदम और वो जो हारमोनी आप देखेंगे लोटस पेटल जैसा, वो आपको अजंता की भी पेंटिंग्स में देखने को मिलेगा। यू कैन गो एंड सर्च ऑन गूगल अवलोकितेश्वर और पद्मपाणि फ्रॉम अजंता मिनिएचर पेंटिंग, एंड यू कैन जस्ट ट्राई टू मेक सम सिमिलैरिटीज एंड सम डिफरेंस बिटवीन दोज पेंटिंग्स, दोज अजंता म्यूरल्स एंड पाल मिनिएचर पेंटिंग। सो दिस इज ऑल अबाउट द मिनिएचर मैन्युस्क्रिप्ट और मिनिएचर पेंटिंग which is known as Pal miniature painting because it belongs to the region where Pal used to rule, Pal dynasty. So this is all about the manuscript painting of Eastern India. Now let's go to Western part of the India. Oh, okay. One few more lines are there. You can see that the style of the painting was distributed throughout the Central Asia. Yeah, it's very important. आप आज भी अगर घूमने जाएंगे सेंट्रल एशिया में, इवन यू विल गो टू मलेशिया, कम्बोडिया एंड अदर प्लेसेस जहाँ पे आपको हिंदू
वो टेम्पल्स देखने को मिलेंगे, बहुत सारे स्कल्पचर्स देखने को मिलेंगे, वहां पे भी इस टाइप का स्टाइल आपको देखने को मिल जाएगा। स्टिल कॉन्टेम्प्रेरी स्टाइल का ब्लेंड बहुत ज्यादा है और हर जगह का अपना एक सिग्नेचर स्टाइल होता है, बट वेन यू विल ट्राई टू मेक सम सिमिलैरिटीज बिटवीन दीज, तो आपको लगेगा कि पाल स्टाइल ऑफ आर्ट, पाल स्कूल ऑफ आर्ट हैज गॉट वेरी मच, दीज साउथ ईस्टर्न एशिया हैज गॉट वेरी मच इन्फ्लुएंस फ्रॉम पाल स्कूल ऑफ आर्ट। वो म्यांमार में, आपको जावा में, इंडोनेशिया में जो है, सब जगह आपको देखने को मिल जाएगा। नाउ वी लेट्स मूव टुवर्ड्स द वेस्टर्न पार्ट, गुजरात का एरिया, थोड़ा सा राजस्थान का एरिया, थोड़ा सा मध्य प्रदेश का, थोड़ा सा महाराष्ट्र का एरिया, विच इज नोन एज वेस्टर्न वेस्टर्न इंडिया नाउ। सो वहाँ पे एक डायनेस्टी रूल करती थी उस जमाने में, उसका नाम था सोलंकी डायनेस्टी, एंड दे वेयर द फॉलोअर्स ऑफ जैनिज्म। जैसे पाल बुद्धिज्म को ज्यादा मानते थे, ये लोग जैनिज्म को ज्यादा मानते थे। एज यू नो दैट महावीर, अबाउट महावीर, ही वाज वन ऑफ द तीर्थंकराज ऑफ जैनिज्म। तो महावीर से रिलेटेड चीजें और जैनिज्म के अदर टेक्स्ट से रिलेटेड चीजें आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगी। सो दिस इज द ज्योग्राफिकल रीजन, राजस्थान, गुजरात, सम पार्ट ऑफ मालवा। एंड सबसे बड़ी बात है ना स्टूडेंट्स, जब भी आर्टिस्ट होता है ना, आर्टिस्ट नीड टू इन्वेस्ट समथिंग इन हिज और हर आर्ट। एक पेंटिंग भी आप एक पेंटिंग बनाने जाएंगे, आपको कलर्स लगेंगे, आपको खरीदने पड़ेंगे, आपको कैनवस खरीदना पड़ेगा। इफ यू आर गोइंग टू मेक ए स्कल्पचर, ब्रॉन्ज का या मार्बल का कि या किसी भी स्टोन का, आपको उसको खरीदना पड़ेगा। लॉजिस्टिक्स आर इन्वॉल्व देयर, मतलब वहां पे फंड इन्वॉल्व होता है, लाना, ले जाना, प्रोटेक्ट करना, सब कुछ। अंटिल एंड अनलेस यू आर नॉट गोइंग टू गेट एनी फंड, यू कांट क्रिएट सच अ ह्यूज, सच अ नंबर ऑफ आर्टवर्क। तो पाल डायनेस्टी में जो वहां के रूलर्स थे वो पेट्रोनाइज करते थे, और सोलंकीज में वहां के रूलर्स पेट्रोनाइज करते थे। जो नॉर्मल लोग थे, हम भी पेंटिंग खरीदते हैं, ऐसा तो नहीं है कि केवल गवर्नमेंट जिनको फंड देते हैं वही पेंटिंग बनाते हैं, नॉर्मल लोग भी खरीदते हैं। नॉर्मल लोग कौन से खरीदेंगे, जिनके पास पैसे होंगे। तो आप ऐसे करके इस चीज को समझेंगे तो आपको बहुत आसानी लगेगी समझने में। तो हु वेर द बैंकर्स, हु वेर द मर्चेंट्स, हु वेर द बिजनेसमैन, दे यूज टू कमीशन दोज काइंड ऑफ आर्ट वर्क, कि आप मेरे लिए ये बनाइए, आप मेरे लिए वो बनाइए। तो यहाँ पे पैटर्न्स जो थे वो मर्चेंट और बैंकर्स थे, एरिया राजस्थान, गुजरात और मालवा का था। और जब हम इस मैन्युस्क्रिप्ट पेंटिंग को देखेंगे तो ये पाल मैन्युस्क्रिप्ट पेंटिंग से अलग दिखाई देगा। कैसे अलग दिखाई देगा, सबसे पहले तो वो ये बात होगी कि सब्जेक्ट वॉज डिफरेंट। वहां पे सब्जेक्ट वॉज बुद्धिज्म। आई एम अगेन एंड अगेन सेइंग सो दैट यू यू विल मेमोराइज दोज थिंग्स, द पाल फॉर पाल डायनेस्टी वॉज द फॉलो विच इज नोन एज जैन मैन्युस्क्रिप्ट पेंटिंग। वाई? बिकॉज द सब्जेक्ट वॉज रिलेटेड टू जैनिज्म। मैंने पहले ही बताया है कि ये टेक्स्ट को विजुअली नरेट कर रहे हैं, टेक्स्ट को इलस्ट्रेट कर रहे हैं, टेक्स्ट पे बेस्ड पेंटिंग बनाई जा रही है। जो कहानी वहां लिखी गई है उसी कहानी को, उसी एपिसोड को वहां पे पेंट किया जा रहा है। तो यहाँ पे जैन टेक्स्ट को बनाया जाएगा, जैन होली टेक्स्ट जो भी हैं उनको बनाया जाएगा। पंच कल्याणक एक बहुत इंपॉर्टेंट जैन होली टेक्स्ट है, जिसके अलग अलग एपिसोड्स को अलग अलग तरीके से इन मैन्युस्क्रिप्ट्स में बनाया गया है। फिर जैन तीर्थंकराज के जो बायोग्राफीज हैं, बायोग्राफी मतलब उनकी कहानियां जो हैं, महावीर ऐसे थे, पार्श्वनाथ ऐसे थे, नेमिनाथ ऐसे थे, जो भी उनके अलग अलग तीर्थंकर हैं, उन लोगों की जो कहानियां हैं उन कहानियों को भी लिखा गया अलग अलग किताबों में, जिसको हम मैन्युस्क्रिप्ट कह रहे हैं, और वही छोटी छोटी किताबों के अंदर उन पे बेस्ड पेंटिंग बनाई गई। तो कल्प सूत्र उसको कहा जाता है, जो बायोग्राफी ऑफ जैन तीर्थंकराज हैं। तो कल्प सूत्र वाज वन ऑफ द सब्जेक्ट्स, देन पंच कल्याणक वाज वन ऑफ द सब्जेक्ट्स। इन केस इफ यू डोंट रिमेम्बर दीज नेम्स, देन सिंपली से दैट द सब्जेक्ट ऑफ जैन मिनिएचर पेंटिंग और मैन्युस्क्रिप्ट पेंटिंग ऑफ वेस्टर्न इंडिया वॉज रिलेटेड टू जैनिज्म। So different pictures of Tirthankaras and their life events and other things related to Jainism was painted in these manuscripts. So you can say like that. Medium और surface के बारे में फिर से बात करते हैं। अच्छा, आप जब भी लिखिए, you are at any level, if you are doing masters, if you are doing anything,
इफ यू आर इन 12th, तो जब भी आप किसी आर्ट वर्क को या किसी एरा के आर्ट वर्क को डिस्क्राइब कीजिए तो डोंट गेट कॉम्प्लिकेटेड. आप बहुत सिंपल वे में जाइए तो चीजों को समझना बहुत आसान होगा आपके लिए भी, और आपकी बातों को जो सुन रहा है या जो पढ़ रहा है आपके, आपने जो लिखा है उसको, उसके लिए भी, एग्जामिनर के लिए भी. आप सबसे पहले व्हाई दिस इज कॉल्ड मैन्युस्क्रिप्ट पेंटिंग डिफाइन कर दीजिए, फ्रॉम वेयर दिस मैन्युस्क्रिप्ट पेंटिंग बिलोंग्स वो जगह के बारे में बता दीजिए, फिर उस जगह को याद करके, उस जगह के चीजों को समझ के आप याद कर लीजिए कि कैसा वहाँ पे मीडियम और सरफेस क्या होगा. स्कल्पचर्स वगैरह के लिए वही चीज होती है जो अवेलेबल होती है. पेंटिंग के लिए नॉर्मली पुराने जमाने की पेंटिंग ऑर्गेनिक कलर के ही यूज से बनाई जाती थी, बिकॉज सिंथेटिक कलर्स लाइक एक्रेलिक एंड ऑयल कलर्स एंड दीज काइंड ऑफ कॉन्टेम्प्रेरी कलर्स वर नॉट अवेलेबल ऑन दिस टाइम. तो ये आपको सरफेस और मीडियम भी पता चल गया, आपको ज्योग्राफिकल रीजन भी पता चल गया. नाउ टॉक अबाउट सब्जेक्ट. सब्जेक्ट यू कैन इजिली डिसाइफर विच व्हाट वाज द सब्जेक्ट, बिकॉज वही है रीजन में कौन सा एम्पायर है और वो क्या मानता है. रिलीजन से सबसे ज्यादा जुड़ेगा वहाँ का आर्ट वर्क. उसके बाद राजा महाराजाओं की कहानियां वगैरह ये सब तो होती है, हंटिंग सीन और ये सारी चीजें तो रहती हैं. तो ये सारे आप सब्जेक्ट में लिख देंगे और फिर कैरेक्टरिस्टिक्स आप याद कीजिए, पेंटिंग्स को बार बार देखिए. यू कैन इजली फाइंड आउट कि अच्छा ये इसमें हाथ ऐसे बने होते थे, इसकी आंखें ऐसी बनी होती थी. अब आप सामने जो पेंटिंग यहाँ पे दिखाई दे रही है आप इनके हाथों की उंगलियों को देखिए, और अभी मैंने पाल मैन्युस्क्रिप्ट पेंटिंग की जो आपको कुछ फोटोग्राफ दिखाए कितना डिफरेंट है, बिल्कुल अलग है. दैट्स वाई दे आर टू एस्टैब्लिश डिफरेंट आर्ट स्कूल्स. एक ही जैसे होते तो सिमिलर हो जाते, फिर हम इन्हें इन्हें एक ही कह देते, लेकिन हम दोनों इसलिए कह रहे हैं क्योंकि सब्जेक्ट वाइज भी अलग है, स्टाइल वाइज भी अलग है, टेक्निक वाइज भी अलग है. तो सो ओवरऑल अपीयरेंस इज वेरी मच डिफरेंट फ्रॉम ईच अदर. नाउ दिस जैन मिनिएचर पेंटिंग में सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट था कि अभी बहुत पैसा था इधर, तो ये गोल्ड के फॉइल्स को यूज करते थे वाइल राइटिंग, लिख के उसके ऊपर सोने की परत काइंड ऑफ चीजें चढ़ाई जाती थी, और पाम लीफ के ऊपर ही होता था ऑब्वियसली. पेपर नया नया आया तो हैंडमेड पेपर बना के उसके ऊपर भी लोग काम करते थे. क्लोथ वाज वन ऑफ द इम्पोर्टेंट सरफेस जिसके सरफेसेस जिसके ऊपर ये काम होता था. सो दिस इज द पेंटिंग. देखिए कितना डिफरेंट है पुरानी पेंटिंग से. सबसे पहले कैरेक्टरिस्टिक्स के बारे में बात करेंगे तो ह्यूमन फिगर्स बनाए जाते थे, एनिमल फिगर्स भी बनाए जाते थे, और कुछ नेचर के एलिमेंट्स भी, कहीं पेड़ पौधे और आर्किटेक्चरल एलिमेंट्स भी आपको देखने को मिल जाएंगे. बैकग्राउंड फ्लैट होता था बट रेड कलर का होता था. दिस इज वेरी मच इंटरेस्टिंग. आपको अगर आज मैं बोलूं कि आप कोई भी चीज़ बनाइए, एक लड़के का चित्र बनाइए, या एक कोई भी एनी एक्स वाई जेड सब्जेक्ट इफ आई गिव इट गिव टू यू, यू वोंट पुट रेड कलर इन द बैकग्राउंड. आपको लगेगा कि तो फिर बैकग्राउंड ही दिखेगा, फिर हमारा तो सब्जेक्ट दिखेगा ही नहीं. बट हाउ ब्यूटीफुली एंड हाउ कंपोजिशनली दे बैलेंस दैट दोज रेड कलर इन द बैकग्राउंड. और आपको केवल रेड पे नजर नहीं जाएगी, आपकी नजर सब्जेक्ट पर ही आएगी. वो येलो में पेंटेड है बट और पीछे रेड है. रेड का वेवलेंथ आपने फिजिक्स में भी पढ़ा है सबसे ज्यादा होता है, बट स्टिल योर फोकस पॉइंट विल बी ऑन द सब्जेक्ट रैदर देन बींग ऑन द बैकग्राउंड. तो ये बहुत ब्यूटीफुल डिपिक्शन है कि रेड फ्लैट रेड डार्क रेड बैकग्राउंड के ऊपर इतनी खूबसूरत चीजों को बनाना. और उसके बाद और बात करें तो देखिए कितना क्लेवरली इंडियन आर्टिस्ट ने चीजों को यूज किया है और कंपोज किया है. और यूरोपियन आर्ट से जहां आप इसको वो करेंगे कंपेयर करेंगे तो यू विल बी अमेज्ड. हाउ? बिकॉज यूरोपियन आर्ट इज एन एकेडमिक आर्ट. उसमें ना आंखें जैसी हैं वैसी ही बनेंगी, विच इज नोन एज रियलिस्टिक आर्ट. रियलिस्टिक पेंटिंग करते हैं वो. नाक जैसा है वैसे ही बनेगा. दूर की चीज छोटी बनाएंगे सो दैट वो दूर दिखे, पास की चीज बड़ी बनाएंगे सो दैट वो पास दिखे. पास की चीजों में ज्यादा डिटेल करेंगे, दूर की चीजें थोड़ी हेजी करेंगे, तो वो पर्सपेक्टिव वगैरह क्रिएट करते हैं. बट व्हेन कैमरा केम इनटू लैम लाइट जब वो आया तो दे फेल्ट दे वर वेरी मच डिस्टर्ब्ड कि उनके तो आर्टिस्ट को समझ में ही नहीं आया कि अब हम क्या करें. कैमरा जो मोनालिसा जैसी पेंटिंग जो 4 सालों में बन रही थी, कैमरा उसको 4 मिनट में बनाने लगा. सो बट इंडियन आर्टिस्ट हाउ दे आर वेरी शार्प एंड दे वर वेरी मच टैलेंटेड.
आप मिनिएचर पेंटिंग कोई भी देखिए, अभी दूसरे क्लासेस में मैं आपको बताऊंगा, तो यहाँ पे इनवर्स पर्सपेक्टिव पे काम हो रहा है। इनवर्स पर्सपेक्टिव कहने का मतलब कि दूर की चीज ये बड़ी बना देते हैं, पास की चीज छोटी बना देते हैं, फिर भी पास की चीज आपको पास ही लग रही है। आपको बहुत अच्छे से आपकी आंखों को ये डायरेक्ट करेंगे कि कहां पे आपको देखना है। इन्होंने जो सब्जेक्ट बनाया उसको बड़ा बना दिया साइज में। यूरोपियन आर्टिस्ट इस सब्जेक्ट पे फोकस नहीं करते हैं, वो फोकस करते हैं जो चीज आगे है वो आगे दिखाएंगे, बट कोई भी उनका सब्जेक्ट अगर दूर कहीं खड़ा है तो उसको छोटा ही दिखाएंगे, सो दैट वी गेट कंफ्यूज कि भाई इस पेंटिंग में सब्जेक्ट कौन सा है। बट इंडियन आर्टिस्ट ब्यूटीफुली पोर्ट्रेट दोज सब्जेक्ट इन अ बिगर बिगर इनसाइड, सो दैट फोकस विल बी ऑन देम। यहाँ पे देखिए जो सबसे सामने बैठा हुआ फिगर है वो ही सब्जेक्ट है, तो सब लोग उसी को देख रहे हैं, उसी के बारे में बात कर रहे हैं, सब लोग भूल गए कि रेड कलर का बैकग्राउंड है या मल्टीपल थिंग्स आर पोर्ट्रेट देयर। बहुत सारी चीजों को बनाया गया है, पूरा नैरेटिव रिलीफ है, बट स्टिल द फर्स्ट फोकल पॉइंट इज द सब्जेक्ट। अब सब्जेक्ट सबसे बड़ा होता था, ये आपको समझ में आ गया, क्यों बनाते थे वो ये भी समझ में आ गया, टू क्रिएट फोकस। और फेस जो बनाते थे ना स्पेशली जैन मिनिएचर पेंटिंग वाले, वो फेस थोड़ा सा बड़ा होता था, थोड़ा सा अगर आप उसको एक नेगेटिव वर्ड यूज करना चाहें तो एंटी प्रोपोर्शनेटेड बोल सकते हैं, बट आप ये चीज देखिए कि फेस थोड़ा सा बड़ा होता था, बॉडी इन कंपैरिजन टू फेस थोड़ा सा छोटा होता था, स्टिल इट लुक ब्यूटीफुल। उसके बाद एक बड़ी अच्छी चीजें हैं जो इन पेंटिंग्स में आपको दिखाई देंगी कि कॉन्टूअर लाइन, जो आउटलाइन हम आसान भाषा में बोलते हैं, कॉन्टूअर लाइन बहुत बोल्ड होता था, जो बहुत क्लियर विजिबल होता है। कलर्स फ्लैट लगाए जाते थे, जो पाल मिनिएचर पेंटिंग में भी लगाए जाते थे, और आंखें जो होती थी वो प्रोट्रूडिंग आईज होती थी, मतलब वो ऐसा लगता था कि कमिंग पॉपिंग आउट, वो बाहर की ओर निकलती हुई दिखाई देती थी। जब भी आप थ्री प्रोफाइल पिक्चर पे जाएंगे ना, मैं ऐसे करके देखूंगा ना, तो मैं डेढ़ चश्म दिखता हूँ। डेढ़ चश्म कहने का मतलब ये एक मुगल मिनिएचर पेंटिंग जब पढ़ेंगे तो हम ये टर्म यूज करेंगे, एक चश्म डेढ़ चश्म, कहने का मतलब हाफ प्रोफाइल इज नोन एज एक चश्म, वहाँ एक आंख दिखती है, और जब थ्री फोर्थ प्रोफाइल पे आते हैं तो हमें डेढ़ आंखें दिखती है, वन एंड हाफ आई, एक आंख पूरी दिखेगी और दूसरी आंख भी दिखेगी। बट इन जैन मिनिएचर पेंटिंग प्रोफाइल विल बी थ्री फोर्थ, बट बोथ ऑफ द आईज विल बी सीन कंप्लीट आईज, 100% आईज, बोथ द टू आईज विल बी सीन। दिस इज वन ऑफ द मेजर कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ जैन मिनिएचर पेंटिंग। आप आज के जमाने में भी कोई कॉन्टेम्प्रेरी आर्ट करते हैं या आप आज के जमाने में भी कोई पेंटिंग करते हैं, तो सब हर एक आर्टिस्ट अपना सिग्नेचर स्टाइल ढूंढने की कोशिश करता है कि मेरे काम से लोग मुझे पहचाने। तो यू कैन यूज दीज कैरेक्टरिस्टिक्स इन योर आर्टवर्क एज वेल, कि लोग बोले कि ओके एक्स वाई जेड का की जो पेंटिंग होती है उसमें सब्जेक्ट कहीं पे भी दिख रहा हो, आंखें दोनों वो दिखाई देती है। कॉन्टेम्प्रेरी आर्ट में वैसे भी बहुत सारी चीजें एक्सपेरिमेंटल होती हैं, तो आप इन एंशियंट आर्ट से इंस्पायर होके या मेडाइवल पीरियड के इंडियन आर्ट से इंस्पायर होके अपने कॉन्टेम्प्रेरी आर्ट को और नॉरिश कर सकते हैं। तो इजेंट इट वेरी इंटरेस्टिंग कि साइड में भी देख रहा है फिर भी दोनों आंखें बना रहे हैं, बट पाल में ऐसी चीज नहीं थी। तो दीज आर द डिफरेंसेस ऑफ पाल एंड जैन मिनिएचर पेंटिंग। उसके अलावा अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पे दो और पेंटिंग्स हैं जिसमें आपको कुछ एनिमल फिगर्स भी दिख रहे हैं, कुछ और भी चीजें दिखाई दे रही हैं। नोज बहुत पॉइंटेड बनाए जाएंगे, सॉरी वेस्ट बहुत थिन बनाया जाएगा, और बॉडी जो होगी वो अडोर्न विद लॉट ऑफ ऑर्नामेंट्स एंड ज्वेलरीज। आई गो बैक टू द प्रीवियस स्लाइड एज वेल, लुक एट द गार्मेंट्स दे आर वेयरिंग, कितने खूबसूरत, एक तो ऑर्नामेंट्स कितने खूबसूरत हैं, और गारमेंट्स जो उन्होंने जो लोअर बॉडी ड्रेप जो किया है, जिसको हम धोती के नाम से आसान भाषा में जानते हैं, वो इतना ज़्यादा खूबसूरत है कि वहाँ पे आप उसका वो देखिए, पैटर्न देखिए, उसके धोती के ऊपर जो पैटर्न बना हुआ है या उसमें जो मोटिव्स बने हुए हैं, दोज मोटिव्स कैन बी टेकन एंड those motifs can be used if you are designing any clothes. ornaments से आप inspire होके कुछ ornament design कर सकते हैं, jewelry design कर सकते हैं, background से inspire होके आप कुछ interior का काम कर सकते हैं, architectural motifs design कर सकते हैं,
आप टेक्सटाइल डिजाइनिंग में जाके वहां से चीजों को डिजाइन कर सकते हैं. सो वन यू विल हैव अ कंप्लीट जर्नी ऑफ इंडियन आर्ट इफ यू विल टॉक अबाउट अजंता और टॉक अबाउट डिफरेंट मिनिएचर पेंटिंग्स और टॉक अबाउट डिफरेंट सेवरल मैन्युस्क्रिप्ट पेंटिंग्स. यू विल गेट लॉट ऑफ इंस्पिरेशन. यू कैन क्रिएट एनी प्रोडक्ट रिलेटेड टू दैट. यू कैन हैव इंस्पिरेशन एंड यू कैन क्रिएट समथिंग सम डिफरेंट काइंड ऑफ सिग्नेचर स्टाइल ऑफ योर पेंटिंग. यू कैन एस्टैब्लिश यू एज एन आर्टिस्ट और डिजाइनर, फैशन डिजाइनर, टेक्सटाइल डिजाइनर, वॉट एवर यू वॉन्ट टू डू. सो आप उसको उस नज़र से अगर देखेंगे तो आपके आपको बहुत सारी चीज़ें देखने को मिलेंगी. और जैन मिनिएचर पेंटिंग और पाल मिनिएचर पेंटिंग में आपका काम अब ये है कि जैन कहाँ पे था, पाल कहाँ पे था. जैन कहने का मतलब सोलंकीज थे वहाँ पे, मतलब पाल ईस्टर्न इंडिया में था, जैन मिनिएचर पेंटिंग वेस्टर्न इंडिया में था. जैन मिनिएचर पेंटिंग कैसी दिखती थी, पाल मिनिएचर पेंटिंग कैसे दिखती थी, उनका बैकग्राउंड कैसा था, दूसरे वाले का बैकग्राउंड कैसा था, उनका बॉडी स्ट्रक्चर कैसा था, दूसरे वाले का बॉडी स्ट्रक्चर कैसा था. तो आप इसको याद करने के उसमें मत रहिए कि आई हैव टू मेमोराइज इट. ट्राई टू अंडरस्टैंड इट. सो मेक अ टेबल जिसमें आप एक तरफ सबसे ऊपर लिखिए रीजन, पाल का रीजन, देन जैन का रीजन. फिर उसके नीचे लिखिए मटीरियल, पाल का मटीरियल, जैन का मटीरियल. फिर उसके नीचे लिखिए सब्जेक्ट, पाल का सब्जेक्ट, जैन का सब्जेक्ट. फिर उसके नीचे लिखिए कैरेक्टरिस्टिक्स, पाल का कैरेक्टरिस्टिक, जैन का कैरेक्टरिस्टिक. तीन टेबल में ये काम कीजिए और दो टेबल और बनाइए. उसमें सबसे ऊपर लिखिए डिफरेंस और उसके बगल में लिखिए सिमिलैरिटीज. देन जॉट डाउन ऑल द डिफरेंसेस व्हाट यू फाउंड. डोंट फॉरगेट अबाउट माय प्रेजेंटेशन एंड फॉरगेट अबाउट व्हाट आई टॉट. आप खुद देखिए और खुद ऑब्जर्व कीजिए. दो पेंटिंग को सामने रखिए, प्रिंटआउट निकाल के रखिए या अपने कंप्यूटर पर देखिए. And try to observe what are the differences there and what are the similarities there. जब आप उसको लिखेंगे, I am sure you will get 20, 25, 50 points. You can point out, okay, these are the similarities according to me, these are the differences according to me. तो आपको ये सारी चीजें याद हो जाएंगी. You will get a first-hand experience. And to get more artistic ability or to enhance your artistic ability, what I will suggest you to do as an assignment, कि आप पाल मिनिएचर पेंटिंग एंड जैन मिनिएचर पेंटिंग, मीन्स कंबाइंडली कॉल्ड इट मैन्युस्क्रिप्ट पेंटिंग ऑफ ईस्टर्न एंड वेस्टर्न इंडिया, टेक सम रेफरेंसेस, टेक सम मोटिव फ्रॉम देयर, फ्रॉम दोज पेंटिंग्स, एंड ट्राई टू क्रिएट अ प्रोडक्ट, आर्टिस्टिक प्रोडक्ट. द प्रोडक्ट विल बी टोटली ऑन योर चॉइस. इफ यू वॉन्ट टू मेक अ लैम्प, make a lamp with the use of these kind of table lamp with the use of this kind of motif. If you want to design a coffee mug, just design it. If you want to make a painting with the use of different motifs which is already painted in this manuscript painting, you can make that. Or you can make a sari, or you can make a different kind of garments. Whatever your interest is, creative interest is, just try to make that. अगर आपको पेंटिंग करने में बहुत ज्यादा मजा आता है, तो यू कैन कॉपी फ्यू ऑफ द मैन्युस्क्रिप्ट पेंटिंग्स एज वेल टू अंडरस्टैंड विच काइंड ऑफ आईज दे यूज टू मेक, विच हाउ दे यूज टू मेक आईब्रोज, गेज कैसे होता था, प्लेसमेंट कैसे होता था, कंपोजिशन कैसा वो यूज करते थे, कलर्स का एप्लीकेशन कैसा था. सो आफ्टर इफ यू विल डू फर्स्ट हैंड प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस, देन थियरी विल बी वेरी इजी फॉर यू. आई नो थियरी थोड़ा सा टफ माना जाता है व्हेन यू टॉक अबाउट दिस क्रिएटिव थिंग्स, या साइंटिफिक चीजों में भी प्रैक्टिकल करने में ज्यादा मजा आता है, थ्योरी पढ़ने में थोड़ा कम मजा आता है. बट व्हेन यू विल अमेलगमेट बोथ द थिंग्स टुगेदर, देन सर्टेनली थ्योरी को याद करने की कोशिश नहीं रहेगी, वो अपने आप आपको समझ में आ जाएगा आफ्टर गेटिंग फर्स्ट हैंड प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस. सो दिस इज ऑल अबाउट मैन्युस्क्रिप्ट पेंटिंग ऑफ ईस्टर्न एंड वेस्टर्न इंडिया. So I'll request Shivran, if we have any query, then we can have. Sure, sir. Very nicely you have explained about the paintings of Western and Eastern India. And I want to inform all our viewers out there that we are still left by 10 minutes in the session. So if you have any doubts, if you have any queries, so do come out and reach to us at the comment box of NCRT official. Besides, as the session is for class 12th, so our mail ID is dth.class12@ciet.nic.in. इसके अतिरिक्त आप हमसे संपर्क साध सकते हैं. हमारा कॉन्टैक्ट नंबर है आपकी स्क्रीन पे 8800440559. एंड या सर, एज यू मेंशन अबाउट द क्वेश्चंस, वी हैव रिसीव्ड अ कपल ऑफ क्वेश्चंस, सो लेट्स टेक देम अप इन दिस सेशन. या
या प्लीज। या तो सर, जैसे सर आपने जिक्र किया मैन्यूस्क्रिप्ट पेंटिंग्स का, और बेसिकली जितना हमने जाना कि 8th टू 15th सेंचुरी की हम बात कर रहे थे, राइट? तो यस यदि हम मैन्यूस्क्रिप्ट पेंटिंग्स की आज कंटेम्प्रेरी आर्ट फॉर्म में बात करें, तो क्या ऐसा कोई हिस्सा है देश का जहाँ पर आज भी मैन्यूस्क्रिप्ट पेंटिंग जो है वो प्रिवलेंट है? हाँ, मैन्युस्क्रिप्ट पेंटिंग जो है ना वो मैन्युस्क्रिप्ट से रिलेट करती है। तो वो पहले के जमाने में जब हम उसको हाथों से लिखते थे, हस्तलिखित पांडुलिपि उसको कहा जाता है, हमारे बहुत सारे टेक्स्ट में ये इसी टर्मिनोलॉजी से जाना जाता है। तो उससे रिलेटेड चीजें जब बनाई जाती थी, अभी क्या है कि हाथों से तो उस ढंग के टेक्स्ट लिखे नहीं जा रहे। नाउ वी हैव गॉट ऑल द प्रिंटेड फॉर्म ऑफ दोज टेक्स्ट। वी कैन हैव गीता, वी कैन हैव महाभारत, वी कैन हैव ऑल द पुराण्स और एनीथिंग विच इज ऑलरेडी टाइप्ड एंड प्रिंटेड। तो उसमें इलस्ट्रेशंस भी आजकल डिजिटल हो गए। तो वी कैन सी द रियलिस्टिक काइंड ऑफ इमेज ऑफ राम एंड सीता इन रामायण और महाभारत के अलग अलग एपिसोड में इलस्ट्रेशन जरूर होते हैं, बट वो भी अब डिजिटल हो गए हैं। लेकिन हाँ, ऐसे छोटी छोटी पेंटिंग जरूर मौजूद हैं स्टिल इन राजस्थान एरिया, स्पेशली इन राजस्थान एंड गुजरात, सम पार्ट ऑफ गुजरात। इफ यू विल विजिट देन यू विल फाइंड डिफरेंट मिनिएचर पेंटिंग प्रैक्टिशनर्स आर देयर एंड दे आर मेकिंग स्मॉल स्मॉल पेंटिंग्स रिलेटेड टू कृष्ण रास लीला एंड रामायण, डिफरेंट एपिसोड्स ऑफ रामायण एंड अदर सेक्युलर थीम्स एज वेल। वो उसी स्टाइल में आजकल के चीजों को भी बनाते हैं कि आजकल के पॉलिटिकल और सोशियो पॉलिटिकल सटायर्स भी बनाते हैं। सो लॉट ऑफ आर्टिस्ट आर हैविंग रेफरेंस फ्रॉम दीज मैन्युस्क्रिप्ट पेंटिंग्स एंड ट्राइंग टू मेक सम कॉन्टेम्प्रेरी आर्ट थ्रू इट। बट सीधा सीधा जो मैन्युस्क्रिप्ट पेंटिंग, वो जो पत्तों के ऊपर हाथों से लिख के डेकोरेट करके बनाया जाता था और उसको वुडन उसमें कवर किया जाता था, वुडन कवर में, वो चीज, वो प्रैक्टिस अब नहीं रही, बिकॉज वो अब रेलिवेंट भी नहीं है। उतना दिमाग, उतना टाइम, उतने एफर्ट्स और उतनी चीजें अगर कोई आर्टिस्ट आज लगाएगा तो प्रैक्टिकली स्पीकिंग वो थोड़ा सा प्रॉब्लम में आ जाएगा। अगर हम मॉनेटरी एस्पेक्ट्स पे बात करें कि हम उस वो अगर उतना टाइम लगाएगा तो फिर उतने दिन उसकी कमाई कैसे होगी या बहुत सारी चीजें कैसे होंगी। सो हम उसको कॉन्टेम्पोराइज कर रहे हैं, लेकिन आज जो हमारे अंदर है वो कहीं ना कहीं, वी शुड नॉट फॉरगेट दैट दीज ऑल आर द गिफ्ट्स गिवन बाय आवर प्रेडिसेसर्स। हमारे पहले वालों ने जितनी चीजें बनाई उनसे 10 कदम आगे हम चीजें बना रहे हैं। अगर उन्होंने नहीं बनाई होती तो वही हम 10 कदम अभी पीछे होते। उनसे सीख के उसमें कुछ और ऐड करके हम आगे बढ़ रहे हैं। सो आई ऑलरेडी टोल्ड टू आर व्यूअर्स एंड स्टूडेंट्स हु आर देयर कि आप इनसे इंस्पायर होके उसमें अपनी भी कोई चीज ऐड करके कुछ नया क्रिएट करने की कोशिश की। बिल्कुल सर, बेहतरीन तरीके से आपने हमारे सवाल का जवाब दिया। और ये भी साथ ही बता दीजिए कि जब हम बात करते हैं मैन्यूस्क्रिप्ट पेंटिंग की, और आपने एक समय सीमा भी बताई कि इस 8th टू लेके 15th सेंचुरी तक जो थे मैन्यूस्क्रिप्ट पेंटिंग की बात हुई है, पर यदि अगर पूछा जाए कि कोई ऐसा पर्टिकुलर पीरियड या फिर कोई ऐसा पर्टिकुलर पार्ट ऑफ द इंडिया जहाँ पर हम कहें कि दीज पेंटिंग्स वर एट द पीक ऑफ देयर डेवलपमेंट, जब ये सबसे ज्यादा जो है इन्हीं का जिक्र किया गया हो, या फिर देवर एट द डेवलपमेंट स्टेज? वेरी नाइस, अ वेरी क्यूरियस काइंड ऑफ क्वेश्चन इट इज। वो मैं थोड़ा सा होलिस्टिकली बताऊंगा। व्हाट हैपेंस नॉर्मली, आर्ट, एनी फॉर्म ऑफ आर्ट, वो तभी फ्लोरिश होता है व्हेन अदर थिंग्स इज ऑलरेडी बीन सेटिस्फाइड। मीन्स द रूलर इज एट अ पिनकल स्टेज और दे आर परफॉर्मिंग रियली वेरी गुड, सिटीजन्स आर नॉट स्ट्रगलिंग विद अदर थिंग्स, वहां पे आर्ट फ्लोरिश होता है। तो हम इंडस वैली सिविलाइजेशन आज से 5,000 साल पहले की बात करें या आज की बात करें, इन पूरे पूरे सिचुएशन में जब जब चीजें बहुत अच्छे ढंग से स्टैब्लिश्ड हुई हैं तब तब आर्ट मेच्योर फेज का कहलाया। मेच्योर फेज कहने का मतलब एवरीथिंग वॉज एट एपिटम, सब कुछ बहुत अच्छा था, आर्टिस्ट बहुत बेहतरीन काम कर रहे थे। एक सबसे बड़ा फैक्टर काम करता है आपका स्टैब्लिशमेंट कितना अच्छा है। अगर सिंपल से आसान भाषा में समझिए कि अगर आज मैं अपने घर में खाने के लिए स्ट्रगल कर रहा हूँ, दो वक्त की रोटी नहीं खा पा रहा हूँ, हाउ आई विल पेंट? मैं तो पहले उस पर फोकस करूंगा ना, जो मेरा बेसिक नीड है। अगर मेरे पास सारी चीजें हो जाएंगी देन आई विल फोकस ऑन आर्ट कि चलो कुछ खूबसूरत चीजें बना लेते हैं, चलो घर को सजा लेते हैं। उसी ढंग की चीजें पहले होती थी। तो एक तो एस्टैब्लिशमेंट पे बात होगी, जब एस्टैब्लिशमेंट होता जाएगा उस डायनेस्टी का, जब वो ट्रांजिशनल स्टेज में होगा तो आर्टिस्ट आर्ट भी ट्रांजिशनल स्टेज में होगा, और जब वो मेच्योर फेज में चला जाएगा तो आर्ट भी मेच्योर फेज में चला जाएगा। दूसरा
दूसरी चीज क्या है जो उसको इफेक्ट करती है, वो है आर्ट प्रैक्टिस। कोई भी फॉर्म ऑफ आर्ट है, अजंता में भी जो इतने खूबसूरत आर्ट हमने देखे, या अभी आज जो हमने मैन्युस्क्रिप्ट पेंटिंग्स देखी, या मिनिएचर पेंटिंग्स हम आगे के कुछ क्लासेस में देखेंगे, या इंडस वैली सिविलाइजेशन के आर्ट देखे, हम कभी भी कोई भी आर्ट देखिए, एक आर्टिस्ट ऐसा कभी नहीं होगा कि उसने ही हैव अ ब्रश और उसने एक मास्टरपीस तैयार कर दिया। वो बहुत धीरे धीरे शुरू करेगा, वो कुछ बनाएगा, फिर दूसरा वाला आर्टिस्ट, उसका जो अप्रेंटिस होगा, उसका जो उसके जो स्टूडेंट्स होंगे, वो उसको देख के कुछ और अच्छा बनाएंगे, फिर वहां से कुछ और अच्छा बनेगा। तो जेनरेशन टू जेनरेशन आर्ट हमेशा डेवलप होता है। तो मैंने पहले ही लिखा, मेच्योर फेज वॉज 8th to 15th century। उस जमाने में पाल मैन्युस्क्रिप्ट पेंटिंग और जैनस्क्रिप्ट मैन्युस्क्रिप्ट पेंटिंग वेयर एट देयर एक्सट्रीम ब्यूटीफुल स्टेज। सारे आर्टिस्ट बहुत ग्लोरिफाइड हो गए थे स्किल से, उनके पास सारी चीजें आ गई थी, दोनों डायनेस्टी बहुत ज्यादा एस्टैब्लिश हो चुकी थी, उनके पास अच्छे पैसे थे, सो दैट दे वेर इन्वेस्टिंग दोज मनी टू डेवलप देयर फेथ एज वेल। मीन्स मोनेस्ट्रीज बनाई जा रही थी, मॉन्क्स को रखा जा रहा था, अलग अलग चीजें हो रही थी। वहां पे आर्ट ऑटोमेटिकली, ये एक पूरे ऑल ओवर वर्ल्ड का सिविलाइजेशन का ये पार्ट है कि जब चीजें अच्छी हो जाती हैं तो आर्ट अपने आप अच्छा हो जाता है, वो मैच्योर फेज का कहलाने। बिल्कुल सर, आपकी बातों से हम एग्री करते हैं, और क्योंकि हमारे पास केवल 2-3 मिनट ही बचे हैं, तो एक आखिरी सवाल मैं आपसे पूछना चाहूँगी। जैसा कि आपने बताया हमें ईस्टर्न और वेस्टर्न पेंटिंग्स के बारे में, हमने बहुत सा फ़र्क भी इसके बारे में समझा, तो यदि अगर हमें मतलब हमारे एग्ज़ाम में ये सवाल आ जाता है हमारे बच्चों के कि एक ऐसा प्रोमिनेंट डिफरेंस बताइए, एविडेंट या प्रोमिनेंट डिफरेंस जो है ईस्टर्न पेंटिंग्स में और वेस्टर्न पेंटिंग्स ऑफ इंडिया में, तो वो क्या होना चाहिए? हाँ, तो बहुत सारे डिफरेंसेस हैं जो हम लोगों ने देखे हैं। आपके पास अगर कुछ ऐसा क्वेश्चन आता है कि एक बताइए, तो डोंट टेल वन, बिकॉज आप कोई भी एक चीज बता देंगे, हो सकता है एग्जामिनेशन एग्जामिनर कुछ और एक्सपेक्ट कर रहा होगा। आप एक लाइन में मैक्सिमम चीजों को बताने की कोशिश कीजिए। जैसे कि मैंने आपको बोला, ह्यूमन फिगर के बारे में अगर बात की, सब आप पूरे कंपोजिशन के बारे में बात कर लीजिए। कंपोजिशन वहां पे भी सिंपल था, यहाँ पे भी सिंपल था, ये डिफरेंस नहीं हुआ, ये तो सिमिलैरिटी हो गई। वहां पे कंपोजिशन में रेड कलर का बैकग्राउंड नहीं होता था, यहाँ पे रेड कलर का बैकग्राउंड होता था, दिस इज वन ऑफ द सिमिलैरिटीज। ह्यूमन बॉडी पार्ट में बात कीजिए, तो प्रोट्रूडिंग आईज जो मैंने बोला है वो दैट इज वेरी मच इम्पॉर्टेंट। कि जैन मिनिएचर पेंटिंग में दोनों आंखें पूरी पूरी बनाई जाती थी, चाहे प्रोफाइल कुछ भी हो, बट पाल मिनिएचर पेंटिंग में वैसा नहीं होता था। पाल मिनिएचर पेंटिंग वॉज मोर रिदमिक देन जैन मिनिएचर पेंटिंग, जो मैंने बताया अजंता से रिलेट करता था। हाथ बहुत ज्यादा, मुद्राएं जो होती हैं वो बहुत ज्यादा रिदमिक होती थी, जो कि आपको जैन मिनिएचर पेंटिंग में कम दिखाई देगा। और उसके बाद जैन मिनिएचर पेंटिंग बहुत ज्यादा ऑर्नेट दिखेगा, बहुत ऑर्नामेंटेशन के साथ दिखेगा, जो कि वहां पे पाल मिनिएचर पेंटिंग में वो उतना ज्यादा नहीं दिखेगा। दे आर स्टिल देयर बट नहीं दिखेंगे। दीज आर फ्यू ऑफ द डिफरेंसेस। उसके बाद सबसे बड़ा डिफरेंसेस आप यही बताइए कि वो बुद्धिज्म से डील करता है, उसके सब्जेक्ट्स बुद्धिस्ट हैं, और इसके सब्जेक्ट जैनिज्म से ये डील करता है। इसके मेजरली सब्जेक्ट्स इसके जैनिज्म से रिलेट करें। सो दीज आर द डिफरेंसेस। अब इसको कितने अच्छे से आर्टिकुलेट करके आप लिखते हैं वो आप पे डिपेंड करता है, कितने नंबर का क्वेश्चन है, कितने पॉइंट्स लिखने हैं, जस्ट फाइंड आउट एंड राइट इट। Sure, sir. I hope our viewers have liked our session. So do tell us in the comment box of NCERT official. Thank you, Mr. Ujjwal, for connecting with NCERT and letting us know and highlighting the important aspects of manuscript paintings of Eastern and Western India. Thank you so much, sir. Thank you so much, Simran. With that, I would also thank all our viewers who have joined in for the session. So this was our last session for the day. Stay connected to NCERT. We'll be back with our more sessions. Namaskar.